এন্টারটেইনমেন্টের পক্ষ থেকে হয়ে গেল রবীন্দ্রনাথ টেগর এক্সেলেন্স অ্যাওয়ার্ড ভলিউম 2 গৌরব রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরকে বিশেষ ভাবে স্মরণ করে এই অ্যাওয়ার্ড শোটি আয়োজিত হয়েছিল গত 17 জানুয়ারিতে ট্যানসারাইন ব্যাঙ্কোয়েটে হয়েছিল এই ফ্যাশন শোটি বিশেষ অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন বলিউডের জনপ্রিয় অভিনেতা আফতাব শিবদাসানি এছাড়াও উপস্থিত ছিলেন বলিউডের আরেক প্রখ্যাত অভিনেতা বরুণ সুরিত এই গোটা অনুষ্ঠানটির আয়োজকের দায়িত্বে ছিলেন এই আয়োজক সংস্থার প্রধান ঘীনা পৌসা এই অনুষ্ঠানটিতে হয়েছিল ক্যাটোয়া ফ্যাশন শো তার সাথে দেখা গেল এই বিশেষ অ্যাওয়ার্ড শো যেখানে অংশগ্রহণকারীরা অ্যাক্টর আফতাবের কাছ থেকে গ্রহণ করে নিল রবীন্দ্রনাথ টেগর এক্সেলেন্স অ্যাওয়ার্ড

अगर हिस्ट्री उलट के देखिए तो आप रविनाथ टैगोर जी के नाम से ही शुरुआत होती है ये हमारा बंगाल आर्ट कल्चर सबसे हुआ है। रविनाथ टैगोर जी अपने आप में मैन ऑफ एंथम है एज पोएट एज वेल एज राइटर क्या क्या नहीं है मैंने मतलब इतिहास रचा है तो इस इतिहास के नाम पे एक वो पिंक रोज एंटरटेनमेंट की तरफ से सम्मानित किया जा रहा है और ऐसे ऐसे लोगों को जिन्होंने तो अपने अपने कला में अपने अपने क्षेत्र में बहुत वर्क किया है बहुत टैलेंट से भरे हुए लेकिन उन्हें मौका कभी नहीं हुआ है कि उनको रिकोग्निशन मिले तो इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से छोटे छोटे शहरों से बड़े बड़े शहरों से छोटे छोटे गाँव से हमने ऐसे लोगों को सम्मानित किया है और उसके साथ साथ कैच वचूर का एक कह सकते हैं कि डिजाइनर रैम्प वॉक था जिसमें दो हमारी ब्यूटीफुल डिजाइनर ने ब्यूटीफुल फुल कलेक्शन को लॉन्च किया उसमें थी अंकिता गुप्ता जी और मधुरी मार्डों साथ में बच्चे जो छोटे छोटे जो थे, थे, like, uh, like थे, थे आफ्ताब तो तो काफ़ी है तो आज की शाम तो जबरदस्त रही और आप लोग तो देखे इनको तड़का देने के लिए आप लोग और भी म, मतलब धमाल मचा दिया कितना सक्सेसफुल ग्रैंड रहा वो आप देख चुके हैं मुझे तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि कोलकाता में फर्स्ट टाइम आया था 2019 में फिर 2020 में हीना जी के ही शो में आया था और तब से मैं उनके साथ जुड़ा हुआ हूँ कोलकाता जो अपने आप में एक आर्ट कल्चर और मॉडर्नाइजेशन का एक संपूर्ण मिश्रण है मतलब मिक्सचर है ये और बहुत अच्छे से हेरिटेज कल्चर को संभाल के रखता है कोलकाता और जिस तरीके का ये शो हुआ है जैसे हम सब जानते हैं रविंद्रनाथ टैगोर जी ने तो क्या क्या किया है आर्ट एंड कल्चर के लिए लेकिन जिस तरीके से ये वाला शो हो हुआ है क्योंकि बच्चों को प्लेटफॉर्म देना जो जो यंगस्टर्स है या जो जो प्रतिभाशाली है जो टैलेंटेड लोग हैं उनको एक प्लेटफॉर्म मिल जाए तो ये बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि प्लेटफॉर्म ही नहीं मिलता लोग अपने टैलेंट टैलेंट ही नहीं दिखा पाते तो मेरे हिसाब से अगर दे रही है हीना जी तो ये एक बहुत बड़ी बात है और मैं चाहूंगा कि उनको ऊपर वाला और शक्ति दे और हिम्मत दे और लोग उनके साथ जुड़े और ऐसे ही प्लेटफॉर्म मिलता रहे यंगस्टर्स को और टैलेंटेड लोगों को ও সব বিভিন্ন ফিল্ডের এবং এমন তো নিজের জগতে মানুষদেরকে একটা প্ল্যাটফর্ম প্রোভাইড করে আর আজকালকার দিনে ওটাই ইম্পর্টেন্ট যে কতটা সুযোগ পাচ্ছে সুযোগের সদ্ব্যবহার কেউ কতটা করবে সেটা তাদের উপরে কিন্তু সুযোগ পাওয়াটাও খুব ইম্পর্টেন্ট তো রিনা সবসময় সেটাই করে এসেছে এবং গতবারও সেটাই করেছিল এবং এটা খুব সুন্দর করে ও প্রোগ্রামটা করে অনেক বড় মাপের করে করে আর সবাইকে যে সুযোগটা দেয় সেই জন্যই আমি ওর পাশে থাকি এবং আমি অনেকদিন ধরেই চিনি ও নিজেও প্রফেশনালি অ্যাডভোকেট আর তারপরে নিজের একটা ফিল্ড আছে ওর গ্ল্যামার ওয়ার্ল্ডেতে ও মানে কিছু করেছে এবং এই যে ওর ভাবনাটা অন্য মানুষকেও আগে আমার এটাই আমাকে সবসময় অ্যাট্রাক্ট করে আর ওর ভালোবাসা তো অবশ্যই আছে তার জন্য আমি সবসময় আসি এবং আমি ওকে আমার তরফ থেকে ওকে অল দ্য বেস্ট যাতে ফিউচারে ভালো করতে থ্যাংক ইউ আহ ইনার সাথে পরিচয়টা সবাই জানে এর আগে অনেকবার বলেছি তো সেই দিন থেকেই ওর ব্যাপারে আমার একটা একটা এক্সট্রা কনফিডেন্স আছে এই শো এর যেদিনকে পোস্টার রিলিজ হয়েছিল সেদিনকেও আমি ছিলাম আজকেও আমি শোতে আছি এবং অনেকক্ষণ আছি মানে তিন সাড়ে তিন ঘন্টা রয়েছি হ্যাঁ অবশ্যই শো ভালোর সাথে আফতাব স্যারকে দেখার একটা ব্যাপার তো থাকেই সবার কাছেই প্রিয় যাই হোক ফ্যাশন ইন্ডাস্ট্রিতে এরম শো প্রতিদিন ভালো ভালো হবে এটাই আশা করব আর অলওয়েজ হেনাজি রক অলওয়েজ प्रोग्राम ग्रैंड सक्सेस रहा माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ और इससे पहले भी 2025 में हुआ था ये रविंद्रनाथ टैगोर अवार्ड इससे बेटर हुआ ये वाला और जैसा कि दिख रहा है डे बाई डे ईयर चेंज होगा और तरक्की होती जाएगी बेटर होती जाएगी आगे इससे भी अच्छा होगा इंशाल्लाह तो हिना जी मेहनत करती हैं वन मैन आर्मी वन वो लेडी है वन मैन लेडी तो मेहनत करती है उनका मेहनत दिखता है प्रोग्राम में और बहुत न्यू कमर्स बच्चों को बच्चों के टैलेंट को वो मौका देती हैं अब आफताब शु जी थे और वरुण जी थे सभी लोग जहाँ पे उनके सामने परफॉर्मेंस करने का उन लोगों को मौका मिला तो तो एक, अच्छा एक एक अच्छा एक आप स्टेज दे रही हैं न्यूकमर्स को तो ये बहुत बड़ी चीज़ है और ऐसे ही आगे सबको सपोर्ट करके आगे बढ़ना चाहिए तो हिना कौशल जी के लिए सैल्यूट है बहुत अच्छा आ, लगा क्योंकि के साथ अभी से नहीं काफी से काम करती तो मुझे हमेशा और आ, मेरा नाम पूजा शाह है और मैं मेकअप आर्टिस्ट का अवार्ड मिला है मुझे बेस्ट मे, मेकअप आर्टिस्ट और प्लस मैं रैम पॉप भी किया है रनवे के लिए और मुझे ये शो बहुत अच्छा लगता है, है आफ्ताब सर के बारे में तो क्या कह <laughs> मैम तो ऐसी हमेशा किसी न किसी को बुलाती रहती है जिससे बहुत मजा आ जाता है और मैं और कुछ कहना चाहती हूँ कि जो भी अपकमिंग मॉडल्स है जो अभी चाहते हैं इंडस्ट्री में कुछ नाम करना तो उनको मैं बोलना चाहूँगी कि ये बेस्ट प्लेटफॉर्म है हिना मैम के साथ काम करने का क्योंकि बहुत साफ़ सुथरा बहुत अच्छे से काम करती है और बहुत प्रोफेशनली सब कुछ सिखाती है नो no डाउट बहुत अच्छा सिखाती है और यहाँ से बहुत लोगों को बहुत प्लेटफॉर्म्स मिलते हैं आगे बढ़ने के लिए कुछ करने के लिए

विडियो फंटेज़ी कैंपेन में ऑल ऑफ़ किड्स ऑल ऑफ़ किड्स आर इन द एक्सपर्ट्स आर द रिक्वेस्ट ऑल एवरीवन टू प्लीज प्लीज बी अट द बैक स्टेज